हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आशा करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। तो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरी यूट्यूब चैनल इन्फॉर्मेशन टेली 123 में। तो आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कि जो है ऑफिस असिस्टेंट का जो है रिज़ल्ट आ चुका है टीडीए वाला। तो जो है उसका टाइपिंग टेस्ट का जो है एडमिट कार्ड भी आ चुका है। फ्रेंड्स, अगर आपको मैसेज वगैरह आया है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं कि आपका जो एडमिट कार्ड का मैसेज है वो मैसेज में मतलब कि आपका मैसेज आया है या फिर मेल आया है। क्योंकि काफ़ी सारे कैंडिडेट्स और जो मेरे भी किसी ने हम हमारे मेरे यहाँ पर भी किसी कैंडिडेट्स ने भरा है तो उनका जो है मैसेज आया है और आपका मेल वगैरह आया है तो आप मुझे बता सकते हैं। तो जो है काफ़ी सारे स्टूडेंट्स परेशान हो रहे थे कि रिज़ल्ट कब आएगा। तो ऑफिस असिस्टेंट का तो रिज़ल्ट आ चुका है, बस टीडीए का नहीं आया है। तो टीडीए का भी अभी कुछ ही डेज़ में आ जाएगा। तो जो है रिज़ल्ट अनाउंस हो गया है, एडमिट कार्ड टाइपिंग के आ चुके हैं। और अगर आपको कोई जानकारी चाहते हैं अदर तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिए। धन्यवाद।